आप में से ज़्यादातर लोगों ने नाश्ते में सर्वाधिक रूप से प्रयोग होने वाली ब्रेड या टोस्ट तो खाई ही होगी और खाते समय एक शोर भी सुनाई देती होगी। आप लोगों को लगता होगा कि जो ब्रेड या टोस्ट हम खा रहे हैं उसकी आवाज़ हमारे आसपास बैठे लोगों को भी सुनाई दे रही होगी, लेकिन वास्तव में ऐसा कुछ नहीं होता। आपके आसपास बैठे लोगों को आपकी आवाज़ या तो बहुत ही कम सुनाई दे रही होती है या तो सुनाई ही नहीं दे रही होती। दरअसल दोस्तों, ऐसा होता कुछ इसलिए है क्योंकि जब कभी भी हम कोई सूखा या क्रिस्पी चीज़ खाते हैं तो उससे निकलने वाली आवाज़ सिर्फ हमें सुनाई देती है, वह दूसरों को सुनाई नहीं देती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हवा के माध्यम से कान तक पहुंचने वाली ध्वनि हल्के शोर के समान लगती है। वहीं ध्वनि जब दांतों के द्वारा खोपड़ी के ठोस रेशों से होकर हमारे सुनने वाली संवेदनशील कोशिकाओं से वाहक सिरों तक पहुंचती है तो यह तेज शोर में बदल जाती है और हमें लगता है कि जो चीज़ हम खा रहे हैं उसकी आवाज़ हमारे आसपास बैठे लोगों को भी सुनाई दे रही होगी। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब